हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अ न्यू डे मिनी व्लॉग। तो सुबह उठने के बाद ना मैं फ्रेश हुई, चाय वगैरह बना के पी लिया था। उसके बाद जल्दी जल्दी से रोटी बना ली थी, क्योंकि रोटी बनाने के बाद नहा धो के रेडी होके मुझे करनी थी सेकंड चैनल के लिए शूट। उसको करने के बाद मैंने ब्रेकफास्ट किया, रोटी उसके साथ चिकन करी और मैंगो खा के ऑफिस गई थी मैं। तैरते हुए जाना पड़ा था क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश का कहर है हमारे साइड में। शाम को फिर मैंने अंडे का ट्रे लिया और घर वापस आ गई, और आते ही भूख को शांत करने के लिए बिस्किट चाय खा ली। उसके बाद बोर्ड पे लिख लिया था कल के लिए प्रोजेक्ट, फिर अपना बाकी का काम वगैरह फिनिश करके रात के डिनर में बनाई थी एग करी, बहुत ही डिलीशियस सी, दिखने में भी आपको लग रही होगी। उसके साथ बस राइस बना लिया था, सैलड में अनियन था और मीठे के लिए मैंगो था। तो क्या आपको भी ये खाना पसंद आया? अच्छा लगा हो तो कमेंट करना, और हाँ, मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल सब्सक्राइब